हेलो गाइस, तो मेरे मन में एक और एक्सपेरिमेंट करने का आइडिया आता है। क्यों ना हम एक फैन होता है पंखा, उसकी तीनों पंखुड़ियों में अनार बम लगा के जला के देखें क्या होता है। तो मैं इस एक्सपेरिमेंट को आज करने जा रहा हूँ गाइस, और आपको दिखाऊंगा ये एक्सपेरिमेंट कैसे होता है और क्या क्या होता है इसमें और कैसा लगता है गाइस। चलो शुरू करते हैं।